जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक बार फिर अल्हम्दुलिल्लाह सारी है रहमत जो है वो अपने जोशो खरोश के साथ जारी। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मियाँ जो कि हमारे बड़े भाई हैं माशाल्लाह। और ये देखें, मैं अभी आज दरवाज़ा खोले अबू जी। जी मियाँ मुदस्सर अनवर साहब। हाय। हाय जी मियाँ मुदस्सर अनवर साहब, आप कैसा महसूस कर रहे हैं? बराने रहमत हो रही है, कोई दुआ मांगना चाहते हैं तो मांग ले। कहते हैं कि मुझे लगता है इंशाल्लाह कोरोना खत्म हो जाएगा, बारिश हो रही है, आमीन अल्लाह की आमीन रहमत। आमीन। क्या कहने क्या कहने।